Hello everyone, सबसे पहले हम इस paragraph को पढ़ेंगे Plants पौदे सजीम होते हैं, कुछ पौदे बड़े होते हैं और कुछ पौदे छोटे होते हैं पौदों को बढ़ने के लिए हमेशा मिट्टी पानी और हवा की आवसकता होती है हमें अपने परण में पौदे की देखबाल करने की आवसकता है मैं पेण लगाना और उनकी देखबाल करना चालता था मैं हर सुबै अपने पौदे को पानी देता हूं मैं अपने पौदे को दिन में दो बार पानी देता हूं मुझे अपने पौधे को पानी देना पसंद है पौधा बहुत जल्दी बढ़ता है और मुझे अपने पौधे से बहुत प्यार है तो चले इसका इंगलिस ट्रांसलेट करते हैं पौधे सजीव होते हैं सजीव मतलब living things, plants are living things कुछ पौधे बड़े होते हैं और कुछ छोटे होते हैं बड़े मतलब big, small मतलब छोटा तो some plants are big and some are small पौधों को बढ़ने के लिए हमेशा मिटी, पानी और हवा की आवसत्ता होती आवसत्ता मतलब की need, मिटी मतलब soil, पानी, water, air, हवा plants always need soil, water and air to grow to grow मतलब बढ़ने के लिए plants always need soil, water and air to grow हमें अपने पर्योण में पौधों की देखभाल करने की आवसत्ता है आवसत्ता मतलब हमें need है take care करने की मतलब देखभाल करने की environment मतलब पर्यावरण we need to take care of plants in our environment we need to take care of plants in our environment मैं पेड लगाना और उनकी देखभाल करना चाहता था था मतलब past इसलिए wanted I wanted to plant trees and take care of them I wanted to plant trees and take care of them मैं हर सुबह अपने पौधों को पानी देता हूँ हर सुबह मतलब की every morning मैं अपने पौधे को दिन में दो बार पानी देता हूँ दो बार मतलब twice दिन में a day मुझे अपने पौधे को पानी देना पसंद है पसंद है मतलब life watering मतलब पानी देना I like watering my plant I like watering my plant पौधा बहुत जल्दी बढ़ता है बढ़ना मतलब growing बहुत जल्दी मतलब very quickly The plant grows very quickly The plant grows very quickly मुझे अपने पौधे से बहुत प्यार है I love my plant so much I love my plant so much